الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مدنی چینل کے ناظرین سلسلہ ہے ذہنی آزمائش سیزن 12 کے آڈیشن کا ہماری مدنی چینل کی ٹیم مختلف شہروں کا سفر کرتی کرتی آج پہنچی ہے سکھر میں شفیق بھائی نے جیسا فرمایا کہ یہ سفر ہمارا جاری ہے جی ہاں سیزن 1 سے سٹارٹ ہوا اور ہم پہنچ چکے ہیں سیزن 12 کے اندر اور سیزن 12 بھی ایسا آسان نہیں بلکہ پاکستان کے مختلف صوبوں کے مختلف شہروں سے ہوتی ہوئی یہ ٹیم پہنچی ہے سکھر میں اور سکھر میں آج سکھر کے ساتھ ساتھ ایک اور شہر کی ٹیم ہم تلاش کریں گے جی ہاں وہ ہے ہمارا پاکستان کا صوبہ بلوچستان اور بلوچستان کا شہر سبی کا عاشقان رسول بھی آج ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں انشاءاللہ عزوجل یہاں سے بھی ایک خوبصورت ٹیم انشاءاللہ تلاش کی جائے گی جو کہ کراچی آئے گی اور ہو سکتا ہے کہ اس سال بلوچستان سبی کی ٹیم فائنل تک پہنچ کر فائنل ون کر کے بلوچستان کا نام روشن کرے تو آئیے اب دیکھتے ہیں کون سے عاشقان رسول خوش نصیب تین اسلامی بھائی ہوتے ہیں جو اس کا حصہ بنتے ہیں اس کا پہلا سیگمنٹ سٹارٹ کرتے ہیں جو کہ ہمارا ہے تحریر امتحان ریٹن ٹیسٹ انشاءاللہ عزوجل پہلے سیگمنٹ کی جانب بڑھتے ہیں سنو عبادتوں میں سب سے اعلی علم دین ہے عقل جو اس کے ساتھ ہے عقل وہی فتین ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیا نام ہے آپ کا حسن علی حسن کہاں سے آئے آپ سبی بلوچستان سے سبی بلوچستان سے آئے وہ کیسا لگ رہا ہے پیپر آسان ہے آسان ہے جی کون سے درجے میں آپ ذہنی آزمائش میں کہاں تک جانے کا ارادہ ہے کراچی تک آپ کو لگتا ہے آپ پہلا راؤنڈ بآسانی پار کر لیں گے انشاءاللہ چلیں مدنی چینل کے ناظرین دیکھتے ہیں ان کو تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ بآسانی جو ہے اس مرحلے سے نکل کر اگلے مرحلے کے لیے کوالیفائی ہو جائیں گے لیکن یہ تو ابھی پیپر کر رہے ہیں اور یہ فیصلہ تو اب کچھ دیر بعد ہی ہونا ہے تو آپ بھی انتظار کیجئے اور ماشاءاللہ آپ کی رائٹنگ بھی بہت اچھی ہے یہ ہمارا سیگمنٹ تحریر کیجئے فقط ایک منٹ باقی ہے تمام اسلامی بھائی جلد از جلد اپنا پیپر کمپلیٹ کر لیں اب ایک منٹ کے بعد آپ سے یہ پیپر لے لیا جائے گا العلم نور العلم نور آپ نے جتنا لکھا ہے وہیں تک رک جائیے آپ کا وقت ختم ہو چکا ہے اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ میں سے کون کون اگلے مرحلے کے لیے کوالیفائی کرتا ہے العلم نور العلم مدین چینل کے ناظرین جو پہلا ہمارا سیگمنٹ تھا تحریر کیجئے یہ کمپلیٹ ہو چکا ہے اور اب اس کی چیکنگ کا سلسلہ جاری ہے اب دیکھتے ہیں ان میں سے کون سے خوش نصیب سیگمنٹ نمبر 2 کی جانب بڑھیں گے العلم نور العلم نور تو مدین چینل کے ناظرین ہم بڑھ رہے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب جو کہ انٹرویو اور یہی فائنل سیگمنٹ ہوگا جو یہ فیصلہ کر دے گا سبی سے کون سے خوش نصیب عاشقان رسول ہیں جو کہ ہمارے ذہنی آزمائش کے اس آڈیشن میں کامیاب ہو کر سبی کی ٹیم کا حصہ بننے جا رہے ہیں تو آئیے اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کے لیے اناؤنس کرتے ہیں کہ جو اس سیگمنٹ کی جانب بڑھیں گے اور ان کا انٹرویو لیا جائے گا پہلے ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں فیض محمد عطاری العلم نور العلم نور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فیض محمد بھائی بلدیت مزار خان عمر 17 سال ڈیرہ الیار سے آپ کا تعلق ہے درجہ رابعہ میں ہیں آپ ماشاءاللہ جی الحمدللہ آپ کے لیے پہلا سوال یہ ہے کہ یہ بتائیے کہ وہ کون سے صحابی ہیں جنہیں آگ میں ڈالا گیا تو ان کو آگ نے نہیں جلایا وہ صحابی حضرت سیدنا زہیب بن کلیب رضی اللہ تعالیٰ جی ہاں آپ کا جواب بالکل درست ہے چلیں آپ شیر کی طرف چلتے ہیں جلدی سے کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ بھر گیا پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کے وہ فاجر گئے
कल्लिमुन नासा अला कदरी कुलिहिम, इसका तर्जमा सुनाएं। इस सवाल का दुरुस्त जवाब यह है, यानी लोगों से उनकी अकलों के मुताबिक कलाम करो। जान और दिल, होश और खिरत सब तो मदीने पहुँचे। तुम नहीं चलते रजा, सारा सामान गया। तुम नहीं चलते रजा, सारा तो सामान गया। वो कौन से अमाल हैं जिनका सवाब मरने वाले को मिलता रहता है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब आदमी मर जाता है तो उसके सारे अमाल ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन तीन ऐसे अमाल हैं जो जारी रहते हैं, वो है दायमी खैरात और जो इल्म, दूसरा जो कि जिससे नफ़ा पहुंचता रहे, और तीसरा जो बच्चा जो उसके लिए दुआ खैर करता रहे। चले ये बताइए कि उन्हें जाना उन्हें माना, ना रखा गैर से काम। इस सवाल का दुरुस्त जवाब ये है, उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। हाफिज अली अहमद मक्सी साहब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह, आप कितनी उम्र है आपकी? 18 साल। 18 साल? जी हाँ। दज्जाल किसके हाथों कत्ल होगा? हजरत ईसा अलैहि सलाम दज्जाल को वासले जहन्नम करेंगे। किसी कौम पर जालिम हुक्मरान क्यों मुसल्लत किया जाता है? हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि अल्लाह ताला किसी कौम के साथ अगर भलाई का इरादा करता है तो उन पर अच्छों को मुकर्रर कर देता है, और जिस कौम पर बुराई का इरादा फरमाता है तो उन पर जो है जालिमों को मुसल्लत कर देता है। अगर जो उन जालिमों के जुल्म से बचना चाहे तो उस कौम को चाहिए कि वो जुल्म करना छोड़ दे। इरफान अली जी, कब्र की कितनी और कौन कौन सी किस्में हैं? कब्र की दो किस्में, एक लाद और एक शक। जुमा की एक नेकी का सवाब किस कदर है? जुमा की एक नेकी का सवाब 70 गुना। माशाल्लाह। ये बताइए, कुर्बान में शान और आजमत पर सोए हैं चैन से बिस्तर पर, जिब्रील अमी हाजिर होकर मेराज का मुज्दा सुनाते हैं, मुजरिम को बारगाह अदालत में लाए हैं, लगता है बेकसी में तेरी राह, अहले अमल को उनके अमल काम आएंगे, मेरा है कौन तेरे सिवा अहले खबर, बंदा मिलने को करीब हजरत कादिर गया, लम्हा बातिन में गुमने जलवाए जाहिर गया। अब देखते हैं कि आगे आपके साथ क्या होना है। माशाल्लाह, आपने बड़े अच्छे अच्छे जवाब दिए और फौरन फौरन दिए। मरीज की आदत करने वाले को आसमान से क्या निदा दी जाती है? इस सवाल का दुरुस्त जवाब ये है, हदीस पाक में है, जो शख्स अल्लाह पाक की रजा के लिए मरीज की इयादत या अपने भाई से मुलाकात करने जाता है, आसमान से मुनादी निदा करता है, तू अच्छा है और तेरा चलना अच्छा, और जन्नत की एक मंजिल को तूने ठिकाना बनाया। जंगल दरिंदों का है मैं बेयार शब करीब। इस सवाल का दुरुस्त जवाब यह है, जंगल दरिंदों का है मैं बेयार शब करीब, घेरे हैं चार समत से बदखा हले खबर। नज़म में सख्ती देखें तो क्या करना चाहिए? इस सवाल का दुरुस्त जवाब यह है, नज़म में सख्ती देखें तो सूरह यासीन और सूरह राग पढ़ें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद बारान अत्तारी। बारान अत्तारी, बारान तो बलोचों का नाम होता है, आप बलोच हैं? जी जी। माशाल्लाह, कहाँ से आए हैं? बलोचिस्तान के इलाके खारान से। खारान से आए, तो आप यहाँ पढ़ते हैं या खारान से सिर्फ ऑडिशन देने आए? यहाँ जामियतुल मदीना पढ़ता हूँ। कौन से जामिया में? जामियतुल मदीना फैजान सुन्नत सादिसा में। छठे दर्जे में, माशाल्लाह क्या बात है। तो बारान बेटा, आपको क्यों ज़हनी आजमाइश में जाना है? ज़हनी आजमाइश में हमारे इलाके में जो है दावत इस्लामी बहुत कम है, और जो लोग हैं ना वो दावत इस्लामी की तरफ इतनी रगबत भी नहीं रखते, तो और ज़हनी आजमाइश अल्हम्दुलिल्लाह इसे जो है ना पूरी दुनिया में देखी जाती है, तो मैंने कहा, सोचा था कि अगर मैं इसमें सेलेक्ट हो जाऊं तो इसके ज़रिए हो सकता है कि लोगों का रगबत बढ़े, माशाल्लाह अपने इलाके में मदनी काम बढ़ जाए, ये आपका एक ज़हन था। दूसरा क्या कह रहे थे? और बड़ी वजह है कि अल्लाह ताला की रज़ा पाने में दीन। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस नबी की औलाद में से हैं? हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के। कुरान पाक देखकर पढ़ने और ज़बानी पढ़ने में क्या फ़र्क है? कुरान पाक देखकर पढ़ना अफजल है ज़बानी पढ़ने से, क्योंकि बंदा उसको देखकर पढ़ेगा तो देखने का अलग सवाब मिलेगा, छूने का अलग सवाब मिलेगा, और पढ़ने का अलग सवाब मिलेगा। हाँ अल्लाह। अब ये बताएं, कलाम कौन से याद हैं आपको? चमक तुझसे पाते हैं सब। वक्ता सुनाएं इस कलाम का। रजा नफ्स से दुश्मन है दम में ना आना, कहाँ तुमने देखे हैं चंद्र आने वाले। शहजाद कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप तो कश्मीर में थे, यहाँ कैसे आ गए? यहाँ जामियतुल मदीना में पढ़ने के लिए। कौन से दर्जे में पढ़ रहे हैं? दर्जा सालिसा। माशाल्लाह, मदनी चल के नाज़रीन, ये वही बच्चा है जिसने शायद लाखों आशिकाने रसूल की आंखों को नम किया था ज़हनी आजमाइश सीजन 11 के
سیمی فائنل میں. پہلے آپ کو کچھ مناظر دکھاتے ہیں اور پھر شہزاد سے بات کرتے ہیں. جناب بڑا قریب سے 4-6 نمبر سے یہ آگے تھے. مظفر آباد والوں نے بھی بیل بجائی تھی. آپ کون سا شعر سناتے اگر آپ کا جواب ٹھیک ہوتا؟ جی مائک پر بولے نا. سلام منظور ہے ان کی نہیں یہ مت دانوری. آگے کیا تھا؟ سخن سنجو سخنور ہو سخن کے نقطہ دا دو. کراچی والے فائنل میں پہنچ گئے. اشکر اللہ انشاءاللہ. میں نے کئی بار یہ کہا ہے کہ ذہنی آزمائش کا سلسلہ ہی مدینے جانے کا سبب نہیں ہے. چلیں آج امین آئے ہیں آپ کے پاس. آپ بیٹھ جائیں سارے اسلام میں بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں. اللہ مجھے اور آپ کو یاد مدینہ میں اور رونا نصیب فرمائے. کیوں رو کیوں رہے ہیں بھائی؟ ادھر تو آئے شہزاد. کہاں جانا ہے؟ کیا کہا تھا؟ دعا کرا تھا. چلے شہزاد آپ کھڑے ہو جائیں. پہلے کھڑے تو ہو جائیں. ادھر آ جاؤ ادھر آ جاؤ ادھر آ جاؤ ادھر آ جاؤ. مدینے جانا ہے میرے ساتھ. مدینے جانا ہے تو آپ کو تو فائنل میں جانا تھا. فائنل میں نہیں جانا. فائنل میں جانے کا بھی اصل مقصد مدینے جانا تھا. میں نے اتنی تیاری کی تھی جامعۃ المدینہ کا سبق چھوڑا. میں مدینے جانا ہے. اللہ اللہ جامع المدینہ کا مجھے سبق مجھے شہزاد کے لیے. اچھا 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 میری بات تو سن لو. میری بات تو سن لو. میں نے جامع اچھا میری بات تو سن لو. بات تو سن لو انشاءاللہ. مجھے آج سے 3 دن پہلے ہی ایک اسلامی بھائی کی کال آ گئی تھی کہ اگر شہزاد فائنل میں نہ بھی پہنچے تو ان کو مدینے بھیج دیجیے گا. جی شہزاد مدینہ شریف کا آپ کا اعلان بھی ہوا تو ہو کر آ گئے مدینہ شریف؟ جی ضرور. اس کے بعد رجب المرجب میں ترکیب تھی تو رجب المرجب میں پھر کرونا. ہائے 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 اب انتظار ہے مدینے کا. تو اب پھر ذہنی آزمائش میں کیوں آنا ہے؟ ایک بار تو ہو گیا مدینے کا ٹکٹ ہو گیا. پھر پہلے ذہن تو نہیں تھا لیکن کل شام بن گیا. پھر شام بن گیا ہے. چلیں اچھا یہ بتائیے کہ تیمم کس چیز سے کرنا جائز ہے؟ تیمم ہر اس چیز سے جو آگ سے جل کر راکھ ہو نہ پگھلے نہ نرم ہو اور زمین کی جنس سے ہو اس سے کرنا جائز ہے. اشعار کون سے یاد ہیں؟ اشعار ویسے اس نصاب میں سے جو ہیں وہ اعلیٰ حضرت کی تقریباً حاجی اوش انشار روزہ کا روزہ دیکھو اس کے علاوہ سارے یاد ہیں اور امیر سنت کے بھی یاد ہیں. اس کے علاوہ پھر جو پچھلے سال نصاب میں تھے وہ بھی تقریباً یاد ہیں. ابھی تک یاد رکھے ہوئے ہیں اعلیٰ حضرت کے. وہ شعر سنائیں جو آپ سنا نہیں سکے تھے سیمی فائنل میں. وہ کون سا شعر تھا؟ سنا نہیں سکے تھے شاید بیل ان کی بج گئی تھی. ایک سیکنڈ کا کچھ ایسا بیل بج گئی تھی. سنا منظور ہے ان کی نہیں یہ مدعا نوری سخن سنجو سخن ور ہو سخن کے نقطہ دا تم ہو. بہار جاں فضا تم ہو نسیم گل ستا تم ہو. بہار باغ رضواں تم سے ہے زیب جنا تم ہو. انگلیاں پائی وہ پیاری پیاری جن سے دریائے کرم ہے جاری جوش پر آتی ہے جب ہم ہاری تشنے سے راب ہوا کرتے. مکتا سنا ہے. اپنے دل کا ہے انہی سے آرام سونپے ہیں اپنے انہی کو سب کام لو لگی ہے کہ اب اس در کے غلام چار آئے درد رضا کرتے ہیں. ماشاءاللہ. اب ہم آپ کو اگر کراچی کی ٹیم میں لیتے ہیں تو یہ کشمیر والوں کے ساتھ تو زیادتی ہوگی. ہم نے کچھ اور سوچا ہے آپ کے لیے. کیا نام ہے آپ کا؟ نذیر احمد. نذیر احمد بھائی آپ کیا کرتے ہیں؟ آج سب میں ٹیچر ہوں. کہاں ٹیچر ہیں؟ کلات میں. یہ بتائیے کہ جمعہ کے روز سورہ آل عمران تلاوت کرنے کی کیا فضیلت ہے؟
इस सवाल का दुरुस्त जवाब यह है। हजरत मकहूल रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, जो शख्स जुम्मा के दिन सूरह आले इमरान की तिलावत करता है तो रात तक फरिश्ते उसके लिए दुआए मगफिरत करते रहते हैं। तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले, रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा, पड़े खाक हो जाए जल जाने वाले। क्या नाम है आपका? तौकीर अहमद। तौकीर अहमद भाई क्या करते हैं आप? मैं स्टूडेंट हूँ, दर्जा सानिया में पढ़ता हूँ और सेकंड टाइम बीए प्राइवेट कर रहा हूँ। ला व रब्बिल अर्श, जिसको जो मिला उनसे मिला, उनसे मिला, सॉरी, बटती है कौन में नेमत रसूल। इसका मक्ता सुना दें। इसका मक्ता आप? इस सवाल का दुरुस्त जवाब ये है। ए रजा खुद साहिब कुरआन है मद्दाह हुजूर, तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह की। अहमद अख्तर भाई क्या करते हैं आप? मैं क्वेटा में जामिया गौसिया रिजविया अनवार बाहू में दर्जा खामिसा में पढ़ता हूँ। हसब व नसब तकब्बुर का सबब किस तरह बनता है? हसब व नसब तकब्बुर का सबब वो इस तरह बनते हैं कि इंसान अपने आबाओ अजदाद के बल बोते पर अकड़ता है और वो दूसरों को हकीर जानता है। जवाब दुरुस्त है, माशाल्लाह। तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले, रजा नफ्स दुश्मन है दम में ना आना के। इस सवाल का दुरुस्त जवाब ये है। रजा नफ्स दुश्मन है दम में ना आना, कहां तुमने देखे हैं चंद्राने वाले। क्या करते हैं आप? मैं जामियतुल मदीना फैजान मुश्ताक में दर्जा सालसा में पढ़ता हूं। वितर कब पढ़ना अफजल है? वितर अगर रात को उठने पर कादिर हो तो उस पर बेहतर यह कि वो रात को नमाज तहज्जुद के बाद अदा कर ले। माशाल्लाह। एक से ज़ायद वाजिब तर्क किए तो कितने सजदे सहव करने होंगे? अगर चाहे 10 भी कर लिए हो ना, अगर एक ही दो सजदे कर ले काफी हैं। सहव के दो ही सजदे कर लिए तो वो सब के लिए काफी है। जी मैशिद भाई सवाल करें। सजदे सहव का तरीका क्या है? सजदे सहव का तरीका यही है कि अतहियत पढ़कर और बेहतर यह कि दुरूद शरीफ पढ़ ले, एक तो सीधी तरफ सलाम पढ़ ले, फिर दो सजदे कर ले, फिर तहियत में बैठ के तहियत पढ़ के दुरूद शरीफ पढ़ के और दुआए मासूरा पढ़ के सलाम फेर ले। कौन सी नात पसंद है? सबसे औला वाला सुनाए, तीन चार शेर सुना दें इसके। सबसे औला हो आला हमारा नबी, सबसे बाला हो बाला हमारा नबी, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, गमजदों को रजा मुश्तदी जे के हैं बेकसों का सहारा हमारा नबी। क्या नाम है आपका? शफकत हुसैन। शफकत हुसैन क्या करते हैं? अलमरकज इस्लामी जामिया सिनान बिन सलमा में खामिस में पढ़ता हूँ। किस वजह से मशहूर है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम? खूबसूरती की वजह से, हुस्न यूसुफ, ठीक है ना। इल्हाम किसे कहते हैं? इल्हाम। इस सवाल का दुरुस्त जवाब यह है। वली के दिल में बाज वक्त सोते या जागते में कोई बात इल्का होती है, उसको इल्हाम कहते हैं। अगर आप सेलेक्ट हो गए तो फिर तो आप लाइव भी जाएंगे, सारी दुनिया देखेगी, तो टेंशन ना लें, बिल्कुल रिलैक्स। आप अपने मरकज में आए हैं, अपने भाइयों के पास आए हैं। हम तमाम आशिकान रसूल को, तमाम आशिकान रसूल के जामिया के असातिज़ा तलबा को मरहबा और वेलकम कहते हैं। दावत इस्लामी आपकी है, ठीक है, आप आए, हमें बड़ी खुशी हुई। अब मुझे बताएं कि मर्द का औरत का लिबास पहनने और औरत का मर्द का लिबास पहनने से मुतालिक हदीस पाक में क्या है? हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स मर्द का जो औरत मर्द का लिबास पहनता है और जो मर्द औरत का लिबास पहनता है, जो उस पर फरिश्ते लानत करते हैं। उस मर्द पर लानत फरमाई गई। अच्छा ये बताइए कि तिलावत कुरान के वक्त रोना कैसा है? इस सवाल का दुरुस्त जवाब यह है। तिलावत कुरान के वक्त रोना मुस्तहब है और ये अल्लाह पाक के जलीलुल कद्र बंदों का तरीका है कि बुलंद मरातिब पर पहुंचने के बावजूद भी उनकी दिली कैफियत ये होती हैं कि जब उनके सामने कलाम इलाही की आयात पढ़ी जाती हैं तो उन्हें सुनकर वो अल्लाह पाक के खौफ से रोने लगते हैं। क्या नाम है आपका? उमर। मस्जिदों की तामीर करना किसकी सुन्नत है? मस्जिदों की तामीर करना अंबिया और सिद्दीकीन की सुन्नत है। मदीने के खित्ते खुदा तुझको रखे, मदीने के खित्ते खुदा तुझको रखे, गरीबों फकीरों के ठहराने वाले। मैं मुजरिम हूँ आका मुझे साथ ले लो, मैं मुजरिम हूँ आका मुझे साथ ले लो, कि रस्ते में हैं जा बजा थाने वाले। सज्जाद अली क्या करते हैं? जी दौरे हदीस क्लास में पढ़ रहा हूँ मैं। अच्छा माशाल्लाह, दौरे हदीस कहाँ? कराची में? जी क्वेटा में, जामिया इस्लामिया नूरिया। अच्छा जामिया इस्लामिया नूरिया। वाह भाई वाह, क्वेटा के दौरे हदीस के तालिब हैं माशाल्लाह। कैसे हजरत आपका यहाँ आना हुआ? हजूर एक तो बड़े अरसे से मैं ये इसका गेम भी खेलता था, आपका प्रोग्राम भी देखता था, और फिर
ये सुनने में आया कि जो सिलेक्ट होगा आप मदीना शरीफ भेजते हैं, तो शौक ने यहाँ कैंसिल आया। हर सिलेक्ट होने वाले को तो नहीं भेजते, जीतने वाले को भेजते हैं, जो फाइनल जीत जाते हैं उनके नाम में। बाकी असल बात तो बुलावा है, हमने क्या भेजना किसी को, जिन्हें बुलाया है मुस्तफा ने। हम इसी यकीन पे आए हैं, हम इसी यकीन पे आए, इसी यकीन में, ये यकीन बाकी रखना। जी शफीक भाई सवाल करें। बरोज़े क़यामत दीदार इलाही सबसे पहले किसे होगा? बरोज़े क़यामत दीदार इलाही सबसे पहले हुज़ूर नबी अकरम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को होगा। अच्छा, जन्नत क्या है ये मुख्तसरन बताएं। जन्नत एक मकान है, अल्लाह ताला ने उसे मोमिनीन के लिए बनाया है, और उसमें वो नेमतें हैं कि न किसी कान ने सुना और न किसी आंख ने देखा इस तरह की, न किसी दिल पर उसका खतरा गुजरा। ये बताइए, इमाम आजम रात तहज्जुद के वक्त कैसा लिबास ज़ेब-ए-तन फरमाते? इमाम आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह एक खूबसूरत लिबास ज़ेब-ए-तन फरमाते थे, और आप फरमाते थे कि जब हम लोगों से मिलने के लिए खूबसूरत लिबास पहनते हैं, फिर अल्लाह ताला की इबादत के लिए क्यों न पहने। क्या नाम है आपका? मोहम्मद अनवर। कैसे आपका जहन बना यहाँ आने का? मदीने की तड़प पहुंचाई हमें। आए हाय, क्या बात है। अच्छी खबर यह है कि आपने माशाल्लाह अपने इस पेपर में, जो तहरीरी पेपर है, 50 में से 50 नंबर हासिल किए हैं, तो तैयारी करके आए हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। मस्जिद से अज़ियत की चीज निकालने का क्या अजर है? हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो मस्जिद से अज़ियत की चीज निकालता है, अल्लाह ताला उसे जन्नत में घर अता फरमाता है। ये बताइए कि क्या कयामत के दिन जानवरों का भी हिसाब होगा? जी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन हर हकदार को उसका हक पहुंचा दिया जाएगा, यहाँ तक कि बेसिंग जो बकरी है, सिंग वाली बकरी से उसका भी बदला लिया जाएगा। ये बताइए, तिलावत शुरू करने से पहले अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ने का क्या हुक्म है? तिलावत की कुरान मजीद से पहले अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना सुन्नत है, और अगर शागिर्द उस्ताद के सामने पढ़ रहा है तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना सुन्नत नहीं है। जी, उसके लिए सुन्नत नहीं। सबर करने की कुछ फजीलतें बताएं। जो शख्स सबर करने वाले के अल्लाह तबारक व तआला साथ होता है, और सबर जन्नत की कुंजी है, और सबर करने वाले को उसके अमल से ज्यादा अजर मिलेगा, और अल्लाह तबारक व तआला सबर करने वाले को क़यामत के दिन वो जज़ा अता फरमाएगा कि लोग हसरत करेंगे उसके बारे। आपका दर्जा कौन सा है जामिया में? खासा अव्वल, यानी सालिसा। अच्छा, ये बताएंगे कि अशआर कौन से याद हैं? अशार चमक तुझसे पाते है, अर्शक है, मसनद है, कलाम इलाही में, और किस्मत मेरी चमकाई है, चमकाई है। वाह वाह वाह, बेताब हूँ, बेचैन हूँ दीदार की खातिर, लिल्लाह मेरे ख्वाब में आ जाइए आका, ला रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, बढ़ती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की। क्या नाम है आपका? मोहम्मद इमरान। मोहम्मद इमरान, क्या करते हैं आप? जामियतुल मदीना में पढ़ता हूँ। कौन से दर्जे में? दर्जे सादिसा, छठे दर्जे में। जी अच्छा, कितनी उम्र है आपकी? 18 साल। सफ़ेद लिबास पहनने की क्या फजीलत है? हुज़ूर अली सलातु वसलाम ने इरशाद फरमाया कि ज़्यादा पाक और ज़्यादा सुथरा वो सफ़ेद लिबास है, और इसी में अपने मुर्दों को कफनाओ। उलुल अज़म अम्बिया से कौन से अम्बिया कराम मुराद हैं? उलुल अज़म अम्बिया से मुराद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, और हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुराद हैं, और ये तमाम मखलूकात में सबसे अफजल हैं। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने पाकीज़ा औलाद की दुआ मांगी, इससे हमें क्या मालूम होता है? इससे हमें ये मालूम हुआ कि हमें औलाद की दुआ तो करनी चाहिए, लेकिन इसके साथ हमें नेक औलाद की दुआ करनी चाहिए, पाकीज़ा औलाद की दुआ करनी चाहिए। अशआर कौन से याद हैं? अशआर है कलाम इलाही में, शम्स दुहा चमक तुझसे पाते हैं, सब पाने वाले, और अर्श हक है, मसनद है, कलाम इलाही में शम्स दुहा का मक्का सुना है। यही कहती है बुलबुल बागे जिना के रजा की तरह कोई सहर बिया, नई हिंद में वासिफ शाए हुदा, मुझे शौकी तबई रजा की कसम, टूट जाएंगे गुनाहगारों के फौरन कैदो बंद, हश्र में खुल जाएगी ताकत रसूलुल्लाह की, तुझसे और जन्नत से क्या मतलब ऐ मुनकिर दूर हो, हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूलुल्लाह की, मक्का सुनाए, ऐ रजा खुद साहिब कुरान मदाए हुजूर, तुझसे फिर मुमकिन है कब मिदहत रसूलुल्लाह की। क्या नाम है आपका? अहमद रजा। अहमद रजा, कहाँ से आए आप? उस्ताद मोहम्मद बलूचिस्तान। उस्ताद मोहम्मद में क्या करते हैं बेटा? यहाँ जामतुल मदनी पढ़ता हूँ। कौन से दर्जे में? लास्ट ईयर दौरातुल हदीस शरीफ। दौरे हदीस में माशाल्लाह, अरे वाह, उस्ताद मोहम्मद वाले दौरे हदीस में पहुँच गए, जिंदाबाद। इमाम बुखारी का नाम बताएं। मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी। अहले अमल को उनके अमल काम आएंगे, मेरा है कौन तेरे सिवा आहले खबर, इसका मक्ता सुनाएं।
माना के सख्त मुजरिम नाकार है रजा पर तेरा ही तो है तेरा है दरगाह ले खबर। इस सवाल का दुरुस्त जवाब ये है, माना के सख्त मुजरिम नाकार है रजा तेरा ही तो है बंदा दरगाह ले खबर। सुलेमान रजा क्या करते हैं आप? जामियतुल मन्ना में पढ़ता हूँ दर्जा 7 साल में मदनी मरकज फैजान में। सादिसा में आप भी उस्ताद मोहम्मद से माशाल्लाह। सुतरा किन किन चीजों का हो सकता है? सुतरा किन किन चीजों का हो सकता है? सुतरा दो चीजों का, एक लकड़ी का दूसरा मर्द का। जानवर? जानवर का नहीं हो सकता। जानवर का भी हो सकता है, दरख्त इंसान और जानवर का सुतरा भी हो सकता है। क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए? क्या खबर कितने तारे खिले को छुप गए पर न डूबा है न डूबा हमारा नबी। इस सवाल का दुरुस्त जवाब ये है, क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए पर न डूबे न डूबा हमारा नबी। क्या नाम है आपका? इनायतुल्लाह अत्तारी। अच्छा ये बताइए कि रिश्तेदारी तोड़ने की वईद से मुतालिक नबी पाक अलैहिस्सलाम ने क्या इरशाद फरमाया? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिस कौम में रिश्तेदारी तोड़ने वाला होता है उस पर रहम नहीं किया जाता। अर्श हक है, मसनद रिफअत रसूल, इस कलाम का मक्ता सुनाए। ए रजा खुद साहिब कुरान मद्दा है हुजूर, तुझसे कब मुमकिन है फिर विदहत रसूलुल्लाह की। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्वेटा की टीम के नाम अनाउंस कर रहे हैं और उसमें इस्लाम भाई इंशाल्लाह आगे आएंगे। मोहम्मद अनवर वल्द मोहम्मद जमान सब। दूसरे हैं मोहम्मद इमरान वल्द बलोच खान, जल्दी जल्दी आ जाए। तीसरे हैं मोहम्मद शहरियार वल्द लाल खान और आखिरी हैं मोहम्मद सज्जाद अली वल्द अब्दुल अलीम खान। माशाल्लाह ये चारों को कराची का टिकट अल्लाह करेगा मदीने का भी मिलेगा इंशाल्लाह। चले आ जाए भाई और माशाल्लाह, चले माशाल्लाह। अच्छा इन चारों के जो कैप्टन होंगे मोहम्मद इमरान आप इनके कैप्टन होंगे, आप चारों मिलके ग्रुप बना लें, आपस में कैसे तैयारी करनी है वो आप देख लेंगे ठीक है। कराची के अब दो वो इस्लामी भाई जो हम सिब्बी की टीम में शामिल कर रहे हैं और दो सखर से दिए थे, हम सिब्बी वालों को कश्मीर का तोहफा दे रहे हैं। शहजाद अयूब हमारे इंशाल्लाह इस बार सिब्बी की टीम के साथी होंगे इंशाल्लाह। शहजाद इधर आ जाए। बारान के एक इस्लामी भाई, इनका नाम क्या है? नाम ही बारान है। अच्छा और है कहाँ के? खारान है, नाम बारान, आए हैं खारान से। चले जनाब तो ये दो इस्लामी भाई हम यहाँ इनको टिकट दे रहे हैं, दो इंशाल्लाह सिब्बी वाले होंगे। मजीद आपको हमारी टीम बता देगी कि आपने कैसे आपस में तैयारी करनी है।